इसके सींग क्या टूट गए हैं? काटते ना सींग को काटते हैं ये थोड़े जैसे बराबर करेगा या सकेगा खाली। चले मिस्टर सुफियान, आपके लिए मुर्गी और मुर्गा हमने यहाँ पे पसंद किए हैं। धोंदे हैं दोनों। ये पांडा है, ये पांडा है। आपको ये अच्छे लग रहे हैं ना, ये भी जरा इन्होंने धुलाई नहीं है। सर्विस नहीं हुई बाकी अंदर